आज मैं आपको बताऊंगा कि साउंड क्वालिटी के हिसाब से बेहतरीन माइक के बारे में। जी तो इसका नाम है बोया M1 माइक। इस माइक की ख़ास बात यह है कि ये चीप प्राइस में अवेलेबल है और इसके साउंड इफ़ेक्ट ज़बरदस्त हैं। ओरिजिनल में ये माइक आपको पाकिस्तान में 17 से 1800 में मिल जाएगा। दूसरी ख़ास बात यह है कि 3-in-1 माइक है। 3-in-1 मीन मतलब ये कैमरे में भी चलेगा, लैपटॉप में भी और आपके सेल फ़ोन पे भी कनेक्ट होता है। तो मैं आपको इसकी अनबॉक्सिंग करके दिखाता हूँ। तो दोस्तों ये है बोया कंपनी का माइक की पैकिंग। आए इसको अनबॉक्स करके देखते हैं। ये इसका पाउच है। इसकी पैकिंग बड़ी ज़बरदस्त लग रही है। इसमें देखते हैं क्या है। ये है इसका माइक। ये टाई क्लिप है। ये एक जैक है। आप इसको लैपटॉप, कंप्यूटर और DSLR के साथ यूज़ कर सकते हैं। ये नॉइज़ फ़िल्टर है। आप इसको माइक के ऊपर लगाएंगे, ये नॉइज़ को डिक्रीज़ करेगा। जी तो दोस्तों देखते हैं और इसके अलावा इसमें क्या है। ये मैनुअल है एक, इसकी हमें ज़रूरत नहीं है फिलहाल। तो ये सेल है, ये इसमें यूज़ होगा। बोलते हैं, इसको ओपन करते हैं। ये सेल इसके अंदर डलेगा। इस जगह पे, ठीक है। तो दोस्तों अगर तो आपने इसको यूज़ करना है मोबाइल के लिए तो फिर इसके लिए सेल की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अगर आपने DSL पे करना है, DSLR पे या लैपटॉप पे करना है तो फिर आपको सेल डालना पड़ेगा। दोस्तों अगर आपने इसको कैमरे के लिए यूज़ करना है तो आप इसका स्विच ऊपर कर दें इधर से। ये अगर आप सेल फ़ोन के लिए यूज़ कर रहे हैं तो आप इसको नीचे कर दें, ठीक है। तो देखते हैं आगे इसके साउंड इफ़ेक्ट क्या है। इस वीडियो की रिकॉर्डिंग भी बोया M1 माइक से हो रही है और इसको मैंने कनेक्ट किया है अपने Redmi Note 9 से। इसकी बैटरी की बात करें तो इसकी बैटरी तकरीबन 10 से 12 माह निकाल लेती है। दूसरी ख़ास बात यह है कि इसका वायर जो है वो लॉन्ग है, तकरीबन 20 फुट के करीब इसकी वायर है। आप इसको कहीं भी सेट करके वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। दोस्तों ये जो मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ ये Redmi Note 9 के माइक से है और आप देख रहे होंगे इसमें बैकग्राउंड में वाज़िया नॉइज़ आपको सुनाई दे रही होगी। अब मैं माइक के साथ इसको कनेक्ट करके देखते हैं कि इसमें डिफरेंस क्या है। जी ये आवाज़ मैंने माइक को कनेक्ट करके रिकॉर्ड कर रहा हूँ। इसमें और सेल फ़ोन के माइक से में आपको वाज़िया डिफरेंस नज़र आएगा। फ्रेंड्स आने वाली वीडियोस में मैं कुछ आपको बताऊंगा कि वीडियो कैसे बनाते हैं और इसकी एडिटिंग कैसे करते हैं। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये हमारी वीडियो पसंद आती है तो हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।